हेलो दोस्तों। सबसे पहले हमने लैपटॉप को प्रॉपर्ली स्विच ऑफ कर लेना है। फिर इसकी हमने बैटरी को निकालना है। राइट वाले लॉक को स्लाइड करना है और लेफ़्ट वाले को प्रेस करके फिर बैटरी को स्लाइड करके बाहर निकाल लेना है। फिर इसके बेस पे 8 स्क्रूज दिए हुए हैं, इसको हम खोल लेंगे। 2 स्क्रूज मिसिंग है इस पर। एक अच्छे मैग्नेट वाला स्क्रू ड्राइवर ले लीजिए। इस मॉडल में जो मदरबोर्ड है वो टच पैड पे अटैच है, सो हमारा जो बेस है ये बाहर की तरफ निकलेगा। सभी स्क्रूज की साइज़ सेम है। हमने ओपनर की मदद से जो डीवीडी ड्राइव है इसे स्लाइड करके बाहर निकाल लेना है। अभी हमने बेस और टच पैड के बीच में जो गैप होता है उसमें हम ओपनर को डाल के इसके जो बेस के लॉक्स है उसको हम अनलॉक कर लेंगे। तीनों साइड से ऐसे ही करना है। अब धीरे से बेस को हमने ऊपर की तरफ उठा लेना है। इसे राइट साइड से ऊपर उठेगा और लेफ़्ट साइड से स्लाइड होकर निकलेगा। ये हमारा बेस निकल गया। ये आप देख सकते हैं 2 स्पीकर से, 2 रैम की स्लॉट से, एक हार्ड डिस्क लगी हुई है, प्रोसेसर और हीट सिंक और ये सीपीयू फ़ैन। ये हमारा वाईफाई कार्ड है और इसमें हमारे पास M.2 की भी ऑप्शन है। फ़िलहाल हम इसकी हार्ड डिस्क को निकाल के SSD डालेंगे। सबसे पहले ऊपर जो केबल लगी हुई है USB की उसको अनलॉक करके निकाल लेना है। फिर जो स्क्रू लगा हुआ है ये हार्ड डिस्क ऐसे नहीं निकलेगी। स्पीकर के पास एक स्क्रू है, इसको हमने खोल लेना है। ये हमारा स्पीकर भी साथ में बाहर आ जाएगा। फिर उसके नीचे एक USB कार्ड पे स्क्रू लगा हुआ है, उसको हम खोल लेंगे। USB कार्ड को निकाल लेना है। अभी जो हार्ड डिस्क है इसको हमने स्लाइड करना है बाहर की तरफ और ये निकाल ली हमने हार्ड डिस्क। इसके केसिंग पे 4 स्क्रूज दिए हुए हैं, इसको हम खोल लेंगे। हम ज़ेब्रॉनिक्स की 128 GB SSD डालने लगे इसमें, SATA वाली। जैसे हमने हार्ड डिस्क को निकाला है ठीक वैसे ही हमने इस पर SSD को डाल देना है। इसकी केसिंग पे डाल के इसके 4 स्क्रूज जो केसिंग के वो हमने टाइट कर देने हैं। अब जैसे हमने हार्ड डिस्क को स्लाइड करके निकाला ठीक वैसे ही कनेक्टर की तरफ अंदर की तरफ स्लाइड करना है हमने और ये हमारी SSD लग गई। इस पे हमने USB कार्ड है, इसको लगा के एक स्क्रू है उसको टाइट कर देना है। फिर इसके ऊपर हमने स्पीकर को रख के स्पीकर का एक स्क्रू है उसको हमने टाइट कर देना है। अभी जो USB कार्ड की केबल है इसको हमने अंदर डाल के उसको लॉक कर देना है। ये आप देख सकते हैं केबल ये ऊपर से अंदर डालना है हमने नीचे की तरफ और इसके लॉक को नीचे की तरफ करके लॉक कर देना है। ये जो स्पीकर की केबल हम स्पीकर निकाला तो इसकी केबल हमने सेट कर लेनी है।
अभी थोड़ा बहुत अब ऊपर से ब्रश मार के हम क्लीन कर लेंगे डस्ट वगैरह को। बेस के ऊपर भी ब्रश मार लेंगे, जो डस्ट वगैरह निकल जाएगी। फिर हमने बेस को फिक्स कर देना है। जस्ट उसके ऊपर रख के सभी साइड से प्रेस करना है। इसको ध्यान रखना कि लेफ़्ट साइड से स्लाइड करना है, जो वीजीए कनेक्टर है उसके नीचे से स्लाइड करके अंदर फिर प्रेस करना है सभी साइड से, ताकि जो प्लास्टिक के लॉक्स है वो प्रॉपर्ली लॉक हो जाए। अभी हमने जो डीवीडी ड्राइव है इसे स्लाइड करना है अंदर की तरफ। अभी इसके सभी स्क्रूज़ को हमने टाइट कर लेना है। शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और वीडियोस के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए नई नोटिफिकेशंस के लिए। लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए अगर आपको इससे कोई मदद मिली हो। ये 2 स्क्रूज इसके मिसिंग है। अभी हमने जो बैटरी है इसको क्लीन करके जस्ट स्लाइड करके अंदर डालना है। राइट वाले लॉक को हमने स्लाइड करके लॉक करना है, जो लेफ़्ट वाला है वो ऑटोमेटिकली लॉक हो जाएगा। अभी हम इसको ऑन करके चेक कर लेंगे। ये आप देख सकते हैं इसकी बायोस में शो हो रही है। अभी हम इसको बूट करेंगे। हमारे पास एक बूटेबल पेन ड्राइव है, उसके थ्रू हमने इसको बूट करना है। हम इसमें विंडो 10 इंस्टॉल करेंगे। F9 बटन प्रेस करके रखना है। नीचे आएगा चेंजिंग टू बूट डिवाइस, इसमें हमने अपनी पेन ड्राइव सेलेक्ट करके एंटर करना है। अभी ये हमारी पेन ड्राइव से बूट हो रहा है। अभी जैसे नॉर्मल विंडोज़ इंस्टॉल करते ठीक वैसे ही हमने करना है। जैसे जैसे स्टेप्स करेगा वैसे ही इस पे हमने नेक्स्ट करना है। यहाँ पे इंस्टॉल नाउ। आगे ये की पूछेगा, ये हम की बाद में डाल देंगे। इसमें हम लिखेंगे आई डोंट हैव एनी की। हमने विंडो 10 प्रो इंस्टॉल करना है 64 बिट। सेलेक्ट करके नेक्स्ट कर देंगे। यहाँ पे आई एक्सेप्ट लाइसेंस एग्रीमेंट, नेक्स्ट, फिर कस्टम्स। ये हमारी ड्राइव आ गई है 120। इस पर न्यू पे क्लिक करके अप्लाई कर देंगे पूरे को। ओके करके हम नेक्स्ट कर देंगे। यहाँ पे अब विंडो इंस्टॉलेशन चल पे रहा है। थैंक यू।